देखें व्यूअर्स, हमारा पराठा पक के तैयार हो गया। बहुत ही मज़े का और कुरकुरा बना है। देखें व्यूअर्स, दोनों साइडें बेहतरीन हैं, बहुत प्यारी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैर खैरियत से रखे। मैं क्योंकि 2-3 दिन हो गए वीडियो नहीं बना सका, क्योंकि हमारे घर में पेंट हो रहा था, इसलिए वीडियो नहीं बन सकी। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू वाला पराठा। आए देखते हैं कैसे बनता है। व्यूअर्स, आए शुरू करते हैं, पेड़ा बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स देखें, इतने पेड़े बना लेंगे हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें व्यूअर्स, दूसरा पेड़ा भी बन गया। आए शुरू करते हैं। ये पेड़ा बन गया। आए इनको बेल लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें वे ऐसे बेल लेंगे दोनों को। ये भी बेल लिया। आलू को हम मैश कर लेंगे। देखें वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलू को ऐसे डाल लेंगे। अब दूसरी रोटी को जो बेला हमने वो इसके ऊपर लगाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह से साइडें हम प्रेस कर लेंगे। ऐसे बेल लेते हैं हल्का हल्का। इस तरीके से देखें, बस हमारी रोटी तैयार हो गई है। आए तवा रखते हैं चूल्हे पर। आए बस रोटी डालते हैं। इसकी साइड चेंज करते हैं।
घी डालते हैं इसके ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें व्यूअर्स कैसे फूल गई है रोटी। कितना प्यारा कलर आया। साइडें भी हम पका लेते हैं ऐसे प्रेस करते। आंच हमने हल्की रखी है। पका लेते हैं। व्यूअर्स मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और बेल आइकन पर जाकर क्लिक करना लाजमी, ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो मेरी वीडियो को लाइक करते हैं। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, तमाम बीमारियों से बचाए रखे। देखें व्यूअर्स हमारा आलू वाला पराठा तैयार हो गया पक के। देखें व्यूअर्स दूसरे पराठे को भी इसी तरह हम पकाएंगे। देखें व्यूअर्स हमारा पराठा पक के तैयार हो गया। बहुत ही मज़े का और कुरकुरा बना है। देखें व्यूअर्स दोनों साइडें बेहतरीन हैं। बहुत व्यूअर्स देखें व्यूअर्स बहुत ही बेहतरीन पराठा पका है। हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। नए आने वाले बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। मेरी वीडियो देखने का आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको खुश व खुर्रम रखे, तमाम बीमारियों से बचाए रखे। आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफिज़।